बच्चा बार बार छींक रहा है तो ये कोल्ड के साइन है या ये नॉर्मल है? चलिए जानते हैं। बच्चों के नाक में मिल्क के ड्रॉपलेट जमा हो जाते हैं, डस्ट जमा हो जाती है और उसको क्लीन करने के लिए बच्चे को छींक आता है। एक न्यूबॉर्न बच्चा एवरीडे 10 से 15 बार छींकता है एंड ये कम्प्लीटली नॉर्मल है, ये किसी कोल्ड का साइन नहीं होता है। कोल्ड तब होता है जब बच्चे को छींक के साथ म्यूकस आ रहा हो, बच्चे की नोज ब्लॉक हो, अदर सिम्टम भी आपको दिखाई दे रहे होंगे, तब हम उसे कोल्ड में कंसीडर करते हैं। अगर बच्चे को जस्ट नॉर्मल छींक आ रही है तो उसे कोल्ड नहीं होता। ये नॉर्मल चीज है जो न्यूबॉर्न बच्चे में होती है।